चलो इस गुब्बारे में पाद वाली हवा भर के उस पे आइसक्रीम बना देता हूँ। ये देख बुड्ढे, मेरे पास आइसक्रीम वाला बलून है, दिखाना जरा। अरे वाह, इसका सुगंध तो बहुत ही बढ़िया है। तू सिर्फ सूंघ सकता है पागल बुड्ढे, क्या इसे खरीद सकता है? चल हट, मेरा गुब्बारा फट जाएगा। दोस्तों, ये घमंडी बुढ़िया मेरी मजाक उड़ाया है। आज इस घमंडी बुढ़िया को औकात दिखाना ही पड़ेगा। तुम लोग देखना दोस्तों, आज मैं अपनी मेहनत से एक जादुई हथौड़ा बनाऊंगा और उस बुढ़िया को दिखा दूंगा। लेकिन दोस्तों, मैं इतना मेहनत करता हूँ फिर भी लोग वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करता है, प्लीज कर देना। अरे वाह, ये देखो दोस्तों, मैंने जादुई हथौड़ा बना लिया। अब उस बुढ़िया को दिखाने जाऊंगा। अरे ये तूने कैसे बनाया? देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है।